लेता तो उसके कारण भी कभी कभी ऐसा होता कि अपना बजर बजते रहता। तो ये सारी चीज़ें रहती है और बजर भी कभी कभी डायरेक्ट हो जाता है पीसीबी के थ्रू, तो भी प्रॉब्लम आता है ये सारी चीज़ों का। यही वो बजर है जिस पे मैंने उंगली रखा है, यही वो बजर है जो कंटिन्यू रहता है। अब आप लोग बोलोगे भैया आप क्या करने वाले हो, तो भाई देखो मेरा सीधा सिंपल फंडा है, बजर को ही कट कर देना या तोड़ देना या ख़राब कर देना, उस चीज़ को क्या रहेगा फिर वो हमेशा लाइफ टाइम के लिए प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाएगा। या फिर ये सब चीज़ें करने से पहले कस्टमर से आपको पूछना कि मैडम क्या करना है, आपको निकलवाने के लिए इतना चार्ज जाएगा, जो भी होता है चार्जेस वो आपको बताना। अगर एग्री है तो ठीक है, नहीं तो फिर पूछ लेने का कि अगर इस चीज़ को अगर आपको बजर नहीं चाहिए तो ये मैं परमानेंट के लिए सॉल्यूशन दे सकता हूँ इस चीज़ का कि उसको हटा ही देना। अगर बोलती है कस्टमर तो ठीक है, अगर नहीं बोलती है तो फिर आपको बजर या सेंसर चेंज कर देना, प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाएगा। और आप लोग ये जो देख रहे हो सर्किट में मैं स्प्रे मार रहा हूँ, ये है WD-40। पहले ये मार के मैं चेक कर लेता हूँ क्योंकि कभी कभी क्या होता है रस्ट पकड़ लेता है सॉकेट में, तो भी ये प्रॉब्लम आता है। शायद अब हो गया है क्लीन, चलो चलकर लगाते हैं, फिक्स करते हैं और देखते हैं अभी क्या है। तो ऑलरेडी टिकट है ना अपने पास, उसके बेसिस पे कर लो सूर्यभानु। थैंक यू सूर्यभानु, थैंक यू सो मच, थैंक यू। सो दोस्तों प्रॉब्लम रिजॉल्व हो गया, फ़ैन भी चल रहा है, प्रॉपर वर्क कर रहा है। एक प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि दूसरा प्रॉब्लम मैडम ने बताया कि भैया मेरा काफ़ी दिनों से पानी भी गिर रहा है, तो प्लीज़ वो भी रिज़ॉल्व कर दीजिए। और उसके बाद एक और प्रॉब्लम बताया कि मेरा बल्ब भी नहीं जलता रेफ्रिजरेटर का, तो वो भी देख लीजिए, एक साथ दोनों काम हो जाए। मैंने बोला ठीक है मैडम। तो इसमें मैंने चेक किया तो इसमें देख रहा हूँ तो ब्लॉक लाइन होने की वजह से अपना टेरे में पानी नहीं गिर रहा, इसके कारण वो आगे के साइड से गिरने लगा। फिर मैंने खोल लिया डिफ्रीजर खोलने का मतलब है कि मैंने अपना पानी डाल के मैं एक बार चेक कर लूँ कि लाइन क्लियर है या नहीं, इसके कारण मैंने खोला। फिर मैंने बल्ब भी निकाल लिया, बल्ब निकालने के बाद